हाय फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल डिज़ाइन की। दोस्तों, मैं आज आप सबको मोटरसाइकिल का नंबर प्लेट लिख करके बताऊंगा। पहले वाइट कलर से मुकम्मल कलर कर देना है। फिर उसके बाद एक साइड में हमें गुलाब की कली बनाना है। फिर छोटा सा उसमें गुलाब का फूल बना करके फिर एक साइड में हमको नंबर लिखना है। दोस्तों, मेहनत करते करते मैं अपलोड कर रहा हूँ। बहुत ही खूबसूरत तरीके से मैं फ्लावर्स बना के इसमें मैं नंबर प्लेट में नंबर डालूँगा। वीडियो में एंड तक बने रहें और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। दोस्तों, आज मैं नंबर